गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल। हाउ आर यू ऑल? आई होप सब अच्छे होंगे। तो गाइस अभी का सीन क्या है ना, मैं और मुंजी थोड़ा सा जा रहे हैं काम से, मतलब निकल गए, बस यहीं पे थोड़ा सा हमारे तिकोनिया में काम था तो गाइस वो निपटा रहे हैं। उसके बाद मुंजी को हो रहा है कोल्ड, थोड़ा मुझे भी हो रहा है, तो हम सोच रहे हैं कुछ मेडिसिन ले ले। तो गाइस उसके लिए भी हम लोग अभी जाएंगे। फ़िलहाल पहले हमने कहा मुंजी को ज़्यादा हो रहा है, मुझे तो इन्होंने ठंडा वंडा पानी पी लिया था तो इस चक्कर में इनको थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है। मुझे तो नहीं हो रहा है, मुझे हो रहा था, मेरा ठीक हो गया, बट मुझे लिटिल बट आजकल वेदर चेंज हो रहा है ना, तो गाइस इस वजह से सभी को हो रहा है। तो मैंने इससे कहा यार, कल रात भर इन्होंने बड़ा परेशान किया, सोए नहीं है कोल्ड के चक्कर में। तो मैंने इनसे कहा चलो आज मेडिसिन ले लेते हैं। तो हम उसके लिए निकले दोस्तों फ़िलहाल। और अभी मुंजी अपने थोड़ा सा काम करने गए हुए हैं, एक छोटा सा काम है और मैं यहाँ पे वेट कर रही हूँ उनका गाड़ी में। तो गाइस ये सीन है अभी का, बाकी का व्लॉग आगे कंटिन्यू रहेगा। मुझे लगा पहले आपको अपडेट दे दूँ और गुड मॉर्निंग विश कर दो दोस्तों। तो फ़िलहाल अभी हम लोग अपना जो काम है हमारे वो निपटा लेते हैं दोस्तों, और बाकी का व्लॉग फिर मैं आगे कंटिन्यू करूँगी आप लोगों के साथ। तो गाइस अभी हम लोग आए हैं, जैसे मैंने आपको बताया था मोनू को हो रहा है कोल्ड, तो हम इनको दिखाने के लिए आए क्लिनिक में। मुझे भी हो रहा है बट इनको ज़्यादा हो रहा है। तो अभी हम लोग आए यहाँ पे, और आजकल मैं मोनू का ध्यान रख रही हूँ बहुत ज़्यादा। कभी आइस दिखाने जा रही हूँ, कभी कोल्ड दिखाने जा रही हूँ। क्यों? तो गाइस ये आ नहीं रहे थे, मैं देखो कितना इतना फालतू का इनोसेंट फेस बना रहे, इतना भी इनोसेंट नहीं हो रहा, इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं हो रही है। तो दोस्तों अभी हम लोग आए यहाँ पे क्लिनिक पे, और उसके बाद देखते हैं कब तक आता है हमारा नंबर। तो गाइस अभी यहाँ पे बन रही है मेरी मैगी, और साथ ही साथ कॉफ़ी बना रही हूँ मुंजी के लिए। तो ये काफ़ी दिनों बाद बना रही हूँ मैगी आज दोस्तों। नहीं अब तो 3:15 पे आता है ना, 3:05 3:10 पे आता है। गाइस ये अभी हम लोग मैगी खा रहे हैं, ये मुंजी भी मैगी, बहुत टाइम बाद मैगी खा रहे हैं ना आज हम लोग। बीच में हम बहुत मैगी खाने लग गए थे दोस्तों। तो अभी हम लोग मैगी खा रहे हैं। डॉक्टर को दिखा के आए, फिर थोड़ी देर आके रेस्ट किया, अब मैं पढ़ा रही हूँ। इसके बाद पहले मैगी खा लेती हूँ गाइस, और फिर बाकी अब मुझे 2-3 घंटे पढ़ाना है, तो बाकी का व्लॉग बाद में बनाऊंगी दोस्तों। हो गया। तो गाइस ये हमारे बीच में काका दादाजी आए हुए हैं और चाय पी रहे हैं, काली चाय पी रहे हैं। ये गर्म नहीं होती कभी भी, ऐसे पकड़ के कप की यही खासियत है, देख गर्म नहीं है ये, अंदर से गर्म करेगा बट बाहर से नॉर्मल रहेगा। गाइस तो दादाजी पी रहे हैं यहाँ पे ब्लैक टी, हमने बनाई है पढ़ते पढ़ते, पढ़ने के लिए आए हुए हैं, और साथ में ब्लैक टी भी पी रहे हैं दोस्तों। ब्लैक टी बनी थी मोंजी की डिमांड पे, क्योंकि उन्हें हो रहा है कोल्ड, जैसा कि आज आपको पता है। मोनू बंद करो यार, कुरकुराहट, फोन लगा रखा है इन्होंने। बाबू चाय पी लो। तो अभी हमारे यहाँ पे टी टाइम चल रहा है, तो काका हमारे लिए कुछ स्नैक्स वगैरह भी लेके आया। तो टी टाइम में कुछ बिस्किट, चाय, बिस्किट, रस कुछ भी लिया था, मंच लाया था है। मंच कौन खाता है चाय के साथ? तेरी मंच ये खा गए, जो मंच लाए थे ना आप, वो ये खा गए हमारे पतिदेव। कैसी बनी है बोले अपनी प्रतिक्रिया दीजिए, ब्लैक टी कैसी बनी हुई है? अच्छी है, अच्छी है जी रहा था। तो गाइस अभी हमारा टी टाइम चल रहा है, और मैंने बनाई है ब्लैक टी, जिसमें काली मिर्च डाली है, अदरक डाला है, मस्त। जो पीने में बहुत कड़वी लगती है। नहीं कड़वी हो रही काके, कड़वी नहीं हो रही ना। तब तक क्या बोला आपने? फिर से अभी भूकंप का झटका आया। 7:58 में 7:58 ही हो रहा था ना उस टाइम पे, भूकंप आया दोस्तों। और हम फिर से सारे के सारे बाहर आ गए आज रात के। इस बार बेबी आई क्योंकि रात के 12-1-2 बजे नहीं आए, अभी 8 ही बज रहे हैं। तो भूकंप आया गाइस, और सारे के सारी हमें पता चला, मोनू को पता चला। बाहर आ गई, हमारे पूरे पीछे नेबर है, पड़ोसी हैं, सारे के सारे बाहर आ गए। अब मोनू को पता चला, अभी तो मैं भी काम में लगी थी, मुझे भी कुछ ज़्यादा फील नहीं हुआ, बट मोनू को पता चला। तो गाइस मुन्नी भूकंप आ गया, इसके लिए तो वैसे ही भूकंप आ रहा था हमें। तो गाइस अभी हम लोग यहाँ रोड में टहलने आए हुए हैं, चल भी उधर से वो आज भी दिखा के लाएंगे। हम आपको ना एक चीज़ और दिखाएंगे, भूकंप तो आया हुआ है बट हमारे तो गाइस एक मिनट दिखा तो दे, अब आए हैं तो गाइस अभी आपको दिखाते हैं। यहाँ पे पत्थर पड़े हैं खूब सारे, और यहाँ पे एक बड़ी सी हट बनी हुई है। ये ना हमारी नहीं, रहने दे, ये ना हमारी जो रोड है ना गाइस, यहाँ पे बरसाती नहर ये पूरी कवर हो रही है, तो यहाँ पे हट बनी हुई है, इसमें लेबर्स वगैरह जो काम करने वाले वर्कर है दोस्तों वो रह रहे। देखो कितनी अच्छी हट बनाई है गाइस, ऐसे भी रहा जा सकता है हट बना के, मस्त आइडिया है दोस्तों। तो यहाँ पे हाँ ठंडे में मज़ा क्या आता होगा दीदी, मैं तो अभी ये सब हुआ, और हम लोगों ने भूकंप फील किया। और डांस करते बातें करते गाइज आई होप कि कुछ आगे चल के कुछ ज़्यादा बड़ा डिजास्टर ना आए।
क्योंकि ये हो रहा है बड़ी एक pollution जिंदगी की वजह मिली से। हम लोगों को, पॉल्यूशन की वजह से होता है। एक जिंदगी मिली है बड़ी मुश्किल से, वो भी हम जीना चाहते हैं ना भाभी। हाँ। और गाइस यहाँ पे देखो काका बताएगा भूकंप के बारे में। काका बताओ क्या हुआ, काका बताएगा ब्लॉग में। मैं मैगी खा रहा था, बेड पे बैठा था, बैठ गया। बैठ हिल गया। आपको भी एहसास हुआ भूकंप का? ये हमारे पड़ोसी बच्चे ये साइकिल चला रहे थे, ये तो वैसे ही हिल रहे होंगे साइकिल में, इनको क्या एहसास? अच्छा आप भी बेड पे हिल गए थे? तो आप तो साइकिल पे बैठे हो, कैसे बेड पे हिले? ये बेड में गया था, ये वापस आ गया। वापिस आ गया। अच्छा वापस आ गए थे। गाइस ये हमारे पड़ोस में बच्चे रहते हैं, तो ये ना इसको बेबी है ना। तो गाइस इन लोगों ने भी अभी भूकंप को ये कुछ पहाड़ी में बोल रहे बोलो बोलो। तो गाइस इन्होंने भूकंप के झटके फील किए हैं, बट आई होप बहुत तेज आने वाला है। नहीं आएगा, डोंट वरी। अच्छा सो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज। आज का व्लॉग यही पेंड करते हैं। अगर व्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।